एक दिन मैं वहाँ रहूंगा, राजमहल में। अब तुम कहाँ रहते हो? एक खेत में। तो तुम्हारे माँ बाप किसान होंगे। वो अब इस दुनिया में नहीं रहे। मेरे भी नहीं। क्या हुआ? तुम्हारी अंगूठी लोहा परियों को जलाता है। माफ करना। तुम में से कौन है इस लायक जो उस पंख वाले जानवर को खत्म करेगा? मैलेफिसेंट, मैं तुम्हें सावधान करता हूं। वो तुम्हें मारना चाहते हैं। महाराज हेनरी तुम्हें नहीं बख्शेंगे। प्लीज।